ये लो पापा, आज तो मूली के पराठे खाओ। अरे वाह, थैंक यू अनाया। मम्मा मुझे भी दे दो जल्दी से पराठे। अनाया और कैसे बनाऊं, गैस सिलेंडर ही खत्म हो गया। पापा पराठा बचा है क्या? अनाया मैं तो खा गया। मिल गया आइडिया। अरे जल्दी चलो मम्मा, अभी भरते हैं सिलेंडर को तो। अभी कैसे अनाया? आप चलो तो मम्मा। ठीक है चलो। पापा इधर आओ।